So a very good morning to all the civil aspirants out there. So on behalf of Kavish IAS, WBCS vertical, we have started this initiative where we would be covering the entire WBCS syllabus comprising of various subjects like your economics, geography, polity, maths, quants, English, and so on. All these subjects would be covered in a very detailed way on our this channel. And plus, we would make sure that this is done in the way, you know, most simplest way, right? Because see, doing a lecture and, you know, doing it in a way where it is very easy for aspirants who have no background whatsoever, right? There's a difference between that. So our motto over here at Kavish IAS WBCS is that we would try to explain you in the simplest way so that sitting back at homes, you can at least start your preparation, right? On the right track, okay? And for that, we are making sure that whatever lectures we are covering it in a pattern, right? For example, when we have done a polity lecture, we have started it with the basic definitions, okay? So when it comes to economics, we would be starting it with the most important sections and plus in the simplest way so that after each topic, you get a feeling that yes, this topic of mine is done. Now I need not study it from other resources, okay? So with this objective in mind and, you know, keeping in mind the, you know, students' demand that, you know, what they want now is not only content, but simplest content and, in a manner where they feel confident that, yes, at the end of the day, we are thorough in this topic, okay? So our objective is in mind that you guys, whatever we do, वो इस तरीके से कराए कि वो आपका यहाँ से करने के बाद आप ये फील आ जाए कि नहीं, ये मेरा डन है, अब मुझे इसको और बाकी बुक से या और कवर करने की ज़रूरत नहीं है. बिकॉज जो एग्जामिनेशन का पैटर्न है WBCS, बी इट प्रिलिम्स बी इट मीन्स, वो आपका MCQ पैटर्न है, राइट? तो उस हिसाब से हमें जो इम्पोर्टेंट लगता है, हैविंग सीन द पेपर्स ओवर द ईयर्स और जो ट्रेंड है, वी वुड गाइड यू इन दैट डायरेक्शन, ओके? So with this objective in mind and with that motivation, we would start our economics discussion today. आज का जो हमारा discussion है वो actually Reserve Bank of India है, ठीक है? देखो, to go with the syllabus, it should be monetary policy. But what I feel is that monetary policy से पहले हमें Reserve Bank of India के बारे में एक थोड़ा सा idea होना ज़रूरी है, right? So that when we go to the monetary policy chapter, it becomes quite easy for us, okay? So let's start the discussion. Today's topic, Reserve Bank of India, commonly called as RBI. Okay, so aaj ka jo hamara discussion hai, it is on these three lines. First, we will be discussing the formation of RBI. Second would be the governing structure, jo jis tarike se uska administration ho raha hai, governing body mein kya kya hai. And third part would be the functions of RBI. कि Reserve Bank of India के क्या functions है, what it does, and why we need a body like Reserve Bank of India. Okay, सबसे पहले let's start. The Reserve Bank of India was established on April 1, 1935, right? This is very important. ये आपका prelims में 3-4 बार पूछा भी जा चुका है कि RBI की founding कब हुई थी. तो the date should be in your mind, 1 April 1935. और किस act के तहत इसका establishment हुआ था, that is your Reserve Bank of India Act 1934. Just keep it in your mind, RBI Act 1934, and the date is 1 April 1935. That's it, nothing more, nothing less. The second part is that RBI was set up after the recommendations of Hilton Young Commission. Yes, ये commission को आपको mind में रखना है, Hilton Young Commission, right? जिसने अपनी report को 1926 में submit किया था, वो important नहीं है, बस commission का नाम आपको याद रखना है, ठीक है? Why? Because ये भी question आपका prelims में आ चुका है, okay? And you know this Hilton Young जो commission है, it was set up, yes, it was the Royal English Commission, that time it was set up. Lekin is commission ko guideline kisne di thi? This commission received guidelines from B.R. Ambedkar.
ये भी याद रखना ज़रूरी है, ठीक है, आया नहीं अभी तक बट मे बी पूछा जा सकता है. द कमीशन रिसीव्ड गाइडलाइंस फ्रॉम बी आर अम्बेडकर, जो आप लोग सबको पता है हु इज़ बी आर अम्बेडकर, द फाउंडिंग फादर ऑफ आर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है. तो बी आर अम्बेडकर की जो किताब थी प्रॉब्लम ऑफ रूपी इट्स ओरिजिन एंड इट्स सोल्यूशन, प्रॉब्लम ऑफ रूपी इट्स ओरिजिन एंड इट्स सोल्यूशन, इसमें किताब में इन्होंने गाइडलाइंस दी थी और उसके तहत ये रिकमेंडेशन रिसीव करके हिल्टन यंग कमीशन के द्वारा आपका आरबीआई का सेटअप हुआ था इन द ईयर 1935 फर्स्ट अप्रैल. ओके, नाउ यू वुड आस्क मी व्हाई वी रिक्वायर्ड इट, मैम उस वक्त वहाँ पे क्यों आया था. इट वाज एक्चुअली फाउंडेड टू रिस्पॉन्ड टू द इकोनॉमिक ट्रबल्स आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो ट्रबल्स हुआ था उसके सल्यूशन के लिए इमीडिएटली हमें किसी बॉडी की रिक्वायरमेंट थी एंड दैट्स वाई द आइडिया ऑफ आरबीआई केम अप. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द हिस्ट्री व्हाई वी हैड समथिंग कॉल्ड आरबीआई. नाउ द थर्ड पॉइंट, आरबीआई वाज एस्टैब्लिश्ड एज अ प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक. देखो अभी जो आरबीआई है दैट इज नॉट अ प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक एज ऑल ऑफ यू नो. इट इज वॉट, इट इज द सेंट्रल बैंक ऑफ आर कंट्री, सेंट्रल बैंक. तो सेंट्रल बैंक तो कभी प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक हो ही नहीं सकता है, बट जब इसकी फाउंडिंग हुई थी इट वॉज इस्टैब्लिश्ड एज अ प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक. ओके, बट इट वॉज नेशनलाइज, नेशनलाइज मतलब ये गवर्नमेंट ओन्ड हुआ था. कब? इन 1949 थ्रू द रिजर्व बैंक ऑफ रिजर्व बैंक ट्रांसफर ऑफ पब्लिक ओनरशिप एक्ट 1948. ठीक है, ये नेशनलाइज हुआ था आपका 1949 में. सो यू कैन बी आस्क दिस क्वेश्चन कि प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक से नेशनलाइज कब हुए थे, इन द ईयर 1949. ओके, नाउ जब ये नेशनलाइज हो गया है नाउ व्हाट इट इज, नाउ इट इज ओन्ड बाय गवर्नमेंट दैट इज मिनिस्ट्री ऑफ फिनेंस. ओके, नाउ इट वॉज, now it is actually owned by the Ministry of Finance. Now no more it is a private shareholder bank. Okay, and the central office of RBI was initially established in Kolkata. Yes, initially Kolkata mein established hua tha, but ye Mumbai mein move ho gaya 1937 mein. So the headquarters is currently in Mumbai, not in Kolkata, and it is where the governor sits. The central office is where the governor sits and where the policies are formulated. And actually now वो मुंबई में है, not in Calcutta. Okay? अभी जो आपका जो RBI है currently, उसके चार division है, north, south, east और west. North में आपका दिल्ली में है, four regional जो आपके centers हैं. South आपका चेन्नई में है, ईस्ट आपका कोलकाता में है, एंड वेस्ट द हेडक्वार्टर्स इज इन मुंबई. ओके, ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जो अपने को याद रखनी है व्हेन इट कम्स टू रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या है. अब नाउ द क्वेश्चन कम्स, ये इस्टेब्लिशमेंट तो हो गया, ठीक है, बट ये इसका फंक्शन क्या है. देखो इसका फंक्शन सबसे इम्पॉर्टेंट है कि दिस इज़ द सेंट्रल बैंक ऑफ आर कंट्री. ठीक है, सेंट्रल बैंक मतलब कि पूरा जो बैंकिंग सिस्टम है वो आरबीआई रेगुलेट करता है. ठीक है, जो पूरी आपकी जो टोटल जो सिस्टम है, बीट योर फिनेंसेस, योर पेमेंट सेटलमेंट, जो सब कुछ है वो सब कुछ जो एक बॉडी रेगुलेट करती है, जो मॉनेटरी अथॉरिटी है कंट्री की, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. एवरीथिंग हैज़ टू बी डन वाया दिस, राइट, क्योंकि दिस इज़ द रेगुलेटर ऑफ द बैंकिंग सिस्टम इन आवर कंट्री. ओके, नेक्स्ट. अब गवर्निंग स्ट्रक्चर पे आते हैं, ठीक है, कि किस तरीके से इसका जो यू नो स्ट्रक्चर बना हुआ है, किस तरीके से रेगुलेट करते हैं ये. तो इनका ये जो बोर्ड है, डायरेक्टर बोर्ड है, ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है. ठीक है, एक आपके ऑफिशियल मेंबर्स है, एक आपके नॉन ऑफिशियल मेंबर्स है. तो जो ऑफिशियल मेंबर्स है वो 5 है. ठीक है, ऑफिशियल मेंबर्स 5 है, पहले इसको डिस्कस करते हैं. तो ये जो 5 ऑफिशियल मेंबर्स है उसमें एक है आपका गवर्नर, currently all of you must be knowing Shaktikanta Das. Shaktikanta Das is the current RBI governor and 4 deputy governors. तो ये आपका central board है, ये जो है आपका ये central board है. ठीक है, उसके अलावा जो आपके non-official members है, जो government nominated है, वो 14 है.
ठीक है। 14 किस तरीके से डिवाइडेड है, फोर डायरेक्टर्स फ्रॉम लोकल बोर्ड्स, जो मैंने आपको अभी लोकल बोर्ड्स बताए थे चार, और देन यू हैव 10 फ्रॉम वेरियस फील्ड्स, ये गवर्नमेंट नॉमिनेटेड होते हैं, ठीक है। वेरियस फील्ड्स लाइक यू नो जो भी अपनी फील्ड में स्पेशलिस्ट है, ठीक है, अभी साइंस एंड टेक, एग्रीकल्चर, जो भी है जिस तरीके से, तो उस तरीके से जो वेरियस फील्ड में जो अपने जो बेस्ट हैं उन लोगों को यहाँ पे आपको बोर्ड का पार्ट बनाया जाता है, जिसमें से दो आपके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स रहते हैं और 8 फ्रॉम वेरियस फील्ड्स, ओके। ये स्ट्रक्चर अपने को थोड़ा सा माइंड में रखना है, ठीक है। आई वॉन्ट से इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बट येस यू हैव टू नो इट। फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू गेट अ क्वेश्चन यू नो अबाउट यू नो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स कितने हैं और यू नो सेंट्रल बोर्ड में कितने मेंबर्स हैं, तो इफ़ यू गेट अ क्वेश्चन लाइक दिस देन येस, ये पिक्चर अगर आपके माइंड में क्लियर रहेगी सो इट इज़ ईजियर फॉर यू, राइट। बट बेसिकली जो सेंट्रल बोर्ड है उसमें आपके गवर्नर और 4 डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं, ये 5 लोग की जो ये जो बॉडी है ये सबसे ज़्यादा वाइटल है, एंड दे आर इलेक्टेड फॉर अ पीरियड ऑफ 4 ईयर्स। रिमेंबर 4 ईयर्स के बाद यू हैव टू चेंज द RBI सेंट्रल बोर्ड, ठीक है। तो इन लोग का टेन्योर जो है, इन लोग का जो टेन्योर है दैट इज़ 4 ईयर्स, ओके। नाउ लेट्स मूव अहेड। अब हम आते हैं फंक्शंस ऑफ RBI पे। व्हाट आर द वाइटल फंक्शंस? एज आई सेड यू, दिस इज द सेंट्रल बैंक ऑफ आर कंट्री, तो पूरा जो बैंकिंग सिस्टम है वो ये, इसका ये, इट इज़ द कोर, एवरीथिंग इज रेगुलेटेड बाय दिस RBI, ठीक है। आपके सारे जो बैंक्स है, बीट योर PSUs, बीट योर प्राइवेट बैंक्स, ठीक है, सब कुछ, सारा रेगुलेशन जो करता है वो आपका RBI करता है। द पॉलिसीज, फ्रेमवर्क, एवरीथिंग इज मेड बाय RBI। ऑल द पॉलिसी फ्रेमवर्क इज डन बाय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, फॉर्मुलेट्स, इंप्लीमेंट्स एंड मॉनिटर्स द मॉनिटरी पॉलिसी, येस, टू मेंटेन प्राइस स्टेबिलिटी वाइल कीपिंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ ग्रोथ, राइट। So now you would ask me, what is the term monetary policy? Yes, monetary policy is the chapter we would be discussing after this, right? But just try to understand monetary. Monetary word से आपको क्या समझ में आता है? Monetary means anything related to money, right? जो पूरा जो financial, जो आपका जो monetary policy of the country is the policy of the Reserve Bank of India, जो इसकी actual definition है, policy of the Reserve Bank of India or the central bank, right? बट वॉट हैपेंड प्रायर टू 2016, मैं आपको पहले बता देती हूँ, 2016 से पहले जो कंट्री की मॉनिटरी पॉलिसी थी, जिस तरीके से फिनेंसेस होते थे, जिस हिसाब से इंटरेस्ट रेट डिसाइड होती है, वो सब RBI करता था। बट 2016 के बाद RBI की एक और बॉडी है, MPC, मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी, ये काम ये बॉडी कर रही है, ठीक है। तो अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दैट हु मॉनिटर्स द मॉनिटरी पॉलिसी, येस इट इज़ डेफिनेटली द RBI, बट अगर आपको पूछा जाए इट इज़ RBI और MPC, देन द आंसर इज MPC, बिकॉज मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी भी RBI का ही एक बॉडी है, ठीक है। लेकिन 2016 के बाद इस बॉडी को स्पेशली मॉनिटरी पॉलिसी का काम दे दिया है। 2016 से पहला, येस, ब्लंटली यू कैन से येस, RBI इज़ द यू नो फॉर रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मुलेशन ऑफ मॉनिटरी पॉलिसी ऑफ आर कंट्री, ओके। सो अभी तक क्योंकि हम सिर्फ RBI पढ़ रहे हैं, लेट्स स्टिक टू दिस, येस, मॉनिटरी पॉलिसी का जो काम है वो RBI करता है। नेक्स्ट चैप्टर जब हम मॉनिटरी पॉलिसी करेंगे तब हम स्पेशली MPC डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो येस, फर्स्ट पॉइंट डन, एवरीथिंग द रेगुलेटर ऑफ द होल यू नो फिनेंशियल सिस्टम ऑफ आर कंट्री इज रिस्पॉन्सिबल, इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, डन। Regulator and supervision of the financial system, yes, already discussed. Country's banking and financial system function maintains public confidence, yes, protect depositor interest and banking services to the public, yes. जो हमारा public में, जो public जो पैसे bank में जाके रखती है उसको confidence किससे आता है? Yes, we need a body like this here. Yes, RBI is there to protect your interest. आज आप कहीं भी बैंक में जाते हो, आपको कहीं भी कोई भी असुविधा है, चाहे वो पब्लिक सेक्टर बैंक हो चाहे प्राइवेट बैंक हो, अगर वो आपकी ग्रीवियंस को, अगर प्रॉब्लम को नहीं सॉल्व कर रहा है तो आप क्या कर सकते हो? आप RBI ओम्बड्समैन में जा सकते हो।
यहाँ पे क्या होता है, आरबीआई आपके ग्रीवियंसेस को सुनता है, ठीक है, वो उस बैंक को टाइम देता है कि आप 30 डेज में इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करो, अगर आप नहीं कर सकते हो देन वी विल रिजॉल्व इट ऑन योर बिहाफ. लाइक फॉर एग्जाम्पल यू कैन जस्ट से आरबीआई इज द बिग बॉस ऑफ ऑल बैंक्स इन द कंट्री, ठीक है, टू कीप इट सिंपल. नेक्स्ट, यस, जो आपकी जो करेंसी, जो नोट्स प्रिंट होते हैं, जो कॉइन्स मिंट होते हैं, वो कौन करता है, अगेन आरबीआई. इश्यूज, एक्सचेंज, डिस्ट्रॉयज, एवरीथिंग इज डन बाय आरबीआई. और ये आरबीआई की एक यू नो स्पेशलाइज डिवीजन है जो ये करता है. यू कैन नोट इट डाउन, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, BRBNN. दिस इज अ स्पेशलाइज डिवीजन ऑफ आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, ठीक है. इसी के थ्रू ये प्रिंटिंग और मिंटिंग ऑफ यू नो करेंसी नोट्स करता है, ठीक है. दो प्रिंटिंग प्रेस, एक नासिक में है, एक देवास में है, ठीक है, वो इम्पोर्टेंट नहीं है. बट येस, दिस इज द यू नो दिस इज द डिवीजन विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मिंटिंग ऑफ करेंसी नोट्स. जो आपके जो पैसे, जो सर्कुलेशन, जो आप जो मनी यूज़ करते हो, वो नोट्स कहाँ पे प्रिंट होते हैं, इट इज़ डन बाय BRBNN. नेक्स्ट इज मैनेजेस द फॉरेन एक्सचेंज. यस, जो आपके फॉरेन एक्सचेंज होता है वो सब जो रेगुलेशन जो रेगुलेट करता है, दैट इज़ अगेन द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. जो आपका एक्सटर्नल ट्रेड जो होता है डिफरेंट कंट्रीज से, उसका रेगुलेटर भी आरबीआई है. तो इट इज़ डन बाय विच, इट इज़ डन बाय फेमा, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट. इससे पहले आपका फेरा था, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, इसको स्क्रैप करके वी गॉट फेमा, राइट. सो अभी के लिए आपको बस ये यू नो रिमेंबर करना है कि येस, इट इज़ डन बाय फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, ओके, अंडर द विजिलेंस ऑफ आरबीआई. नेक्स्ट इज डेवलपमेंट रोल. येस, वाइड रेंज ऑफ प्रमोशनल फंक्शन, सपोर्ट नेशनल ऑब्जेक्टिव्स. येस, जो लोन्स, एडवांसेस जो बिजनेस हाउसेस, कंपनीज, गवर्नमेंट को देता है, वो भी आरबीआई का ही काम है, ठीक है. तो डेफिनेटली इट इज़ सपोर्टिंग द नेशनल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द कंट्री, राइट, पैसे यू नो लोन दे के. नेक्स्ट, रेगुलेटर एंड सुपरवाइजर ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट. येस, एज आई सेड यू, पेमेंट, सेटलमेंट, एवरीथिंग जो फिनेंसिस से रिलेटेड है कंट्री का, everything is the function of RBI, right? So yes, it introduces, upgrades efficient modes of payment system to maintain again public confidence. आप देख रहे हो हर चीज़ का ऑब्जेक्टिव यही है, पब्लिक कॉन्फिडेंस. पब्लिक का कॉन्फिडेंस होना चाहिए इस सिस्टम में, अदरवाइज अगर पब्लिक कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा देन पीपल वुड नॉट गो एंड यू नो कीप देयर यू नो वाइटल फिनेंसेस इन बैंक, राइट, बिकॉज ऑफ द ट्रस्ट दे हैव इन द सिस्टम. येस, मेरा पैसा वहाँ पर सेफ है, ओके. तो यस, पेमेंट एंड जो सेटलमेंट जो सिस्टम है, जैसे मैंने आपको प्रिंटिंग ऑफ मनी के लिए बताया था कि जो डिवीजन रिस्पॉन्सिबल है वो है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रा, तो पेमेंट एंड सेटलमेंट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है दैट इज नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया. यू कैन राइट इट डाउन, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ये रिस्पॉन्सिबल है आपका पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम्स के लिए. लास्ट, रिलेटेड फंक्शंस जो है, बैंकर टू द गवर्नमेंट, यस, लोन्स एंड एडवांसेस बैंक को देते हैं, एंड बैंकर टू बैंक्स, यस, जो डिफरेंट बैंक्स को भी रिक्वायरमेंट होती है, देन आरबीआई लेंड्स लोन्स. इट डज इट थ्रू आपकी जो रेपो, रिवर्स रेपो, ये सब जो रेट्स है, ये हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे. तो ये जो बैंकर टू जो बैंक्स है, ये आपको तब ज़्यादा बेटर समझ में आएगा कि किस तरीके से आरबीआई दूसरे बैंक्स, जो कमर्शियल बैंक्स है, उसको हेल्प करता है, राइट, ओके. सो नेक्स्ट टॉपिक लाइंड अप इज मॉनेटरी पॉलिसी. मॉनेटरी पॉलिसी व्हेन यू विल बी डूइंग, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो बैकग्राउंड है, प्लीज स्टडी दिस बिफोर यू यू नो कम फॉर दिस डिस्कशन, वो आपके बैकड्रॉप में रहेगा. सो येस, वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड मॉनेटरी पॉलिसी इन अ फार फार बेटर वे, ओके. थैंक यू गाइज, सी यू सून.